टेम्पल बार और है जो यहाँ का वेस्टेज पत्थर बचा, आर्किटेक्ट लोगों ने अपनी तरफ से बाहर के 2 टेम्पल बनाए। एक सूर्य भगवान का टेम्पल है, वो 1000 साल पुराना है, वो महाराणा कुंभा के पूर्वजों ने बनाया था, इस बाउंड्री के बाहर है। और ये 2 एक 600 साल पुराना, वो 1000 साल पुराना, वो इससे पहले बना, वो बना इसलिए ये मंदिर बना। 2 बड़े वेल्स हैं 250 किलो के, मेल और फीमेल का जोड़ा है, एक मेल है एक फीमेल है। आरती में बजाते हैं सुबह शाम, ओम का साउंड आता है। कितना बजे? बैल में से अभी नहीं बजा सकते, अभी नहीं बजाते, आरती में बजते हैं। जहाँ तक इसकी आवाज़ जाती है वहाँ तक सुख शांति रहती है। दोनों के ऊपर मंत्र लगे